किसान खेत में मरता है, किसान खेत में मरता है और किसान का बेटा फौज में। नेता देश में ऐश करता है, नेता देश में ऐश करता है और उसका बेटा विदेश में। हाय दोस्तों, मेरा नाम है RK चोरोटिया। दोस्तों, मैं आपके सामने एक किसान की मोटिवेशनल स्टोरी लेके आया हूँ। दोस्तों, एक गांव था जिसके अंदर एक बहुत ही अच्छा किसान रहता था। वह कभी भी अपनी फसल से खुश नहीं रहता था, क्योंकि कभी ज़्यादा ठंड हो जाने से उसकी फसल खराब हो जाती, तो कभी बारिश और तूफान के आने से खराब हो जाती। दोस्तों, इस बात से वह किसान बहुत दुखी रहा करता था। एक दिन वह किसान मंदिर जाकर भगवान से बोला, हे भगवान, कभी तो मौसम को हमारे मन के अनुसार कर दो। भगवान बोले, ठीक है, अब तुम्हारे गांव में तुम जैसा मौसम चाहोगे वैसा ही होगा। यह बात सुनकर किसान बहुत ही खुश हुआ। अब जब भी वह चाहता तब उसके खेत में बारिश होती थी और जब भी वो चाहता तो धूप होती थी। ऐसा करते करते कुछ समय बीत गया। वह किसान अपने खेत में कभी भी तूफान नहीं आने दिया। इस बात से वह बहुत खुश था कि इस बार तो खेत में बहुत ही अच्छी फसल लग गई। अब वह समय आ गया था जब फसल को काटा जाना था। वह सुबह सुबह फसल को काटने के लिए खेत में पहुंचा और फसल को छूकर देखा तो वह हैरान रह गया। उसने देखा गेहूं की फसल में बीज ही नहीं बने, पूरी फसल की बालियां खोखली रह गई। वह फिर से बहुत ही मायूस हो गया और भगवान से जाकर बोला, आपने ये क्या कर दिया? यह सुनकर भगवान बोले, मैंने तो कुछ भी नहीं किया। इस बार तो तुम जैसा चाहते थे वैसा ही हुआ है, तो तुम अब क्यों परेशान हो रहे हो? किसान ने बोला, मेरी सारी फसल अच्छी है, बीज खोखले रह गए। यह सुनकर भगवान बोले, तुमने तूफान तो लाया ही नहीं, इसलिए तुम्हारा बीज कमजोर रह गया और बड़ा होने पर खोखला हो गया। अगर तुम तूफान लाए होते तो ये सब मजबूत होते, क्योंकि तूफान से लड़ने की ताकत सब में नहीं होती है। जो तूफान से नहीं लड़ पाते वह गिर जाते हैं और नष्ट हो जाते हैं, लेकिन जो तूफान में बच जाते हैं वह मजबूत हो जाते हैं। यह बात किसान को समझ आ गई। फिर वह भगवान से माफ़ी मांगा और वहाँ से चला गया। दोस्तों, इस कहानी से यह सीख मिलती है, दोस्तों, हम सबके जीवन में भी ऐसा ही होता है। अगर तूफान से डर गए तो दोस्तों कुछ भी नहीं कर पाएंगे, परंतु दोस्तों इस तूफान से लड़कर खड़े हो गए तो दोस्तों अपने जीवन में बहुत कुछ कर जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।